वो खड़े हमारे रिक्शे वाले भैया। आज मैं अपनी मम्मी की डुप्लीकेट की गोदी में हूँ। पापा देखो मेरी कॉपी। चीयर्स। तो बन गई है पकौड़ी। आवाज सुनी फिर से। अगर आपको आवाज सुनाई देगी तो बताना। और मैंने ये थैला ले लिया। लगा नवरात है। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक आवर चैनल ध्यानी फैमिली व्लॉग। और मैं हूँ सुमन ध्यानी। तो कैसे हो आप सब लोग? आई होप आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने अपने घरों में होंगे। और मैं भी अपने घर में हूँ। और अभी व्लॉग की स्टार्टिंग हो रही है। करेक्ट दोपहर के बज रहे हैं 12। बेबी को बाहर स्ट्रोलर में सुला दिया है मैंने, और वो काफ़ी देर से सो रहा है। बस वो अभी उठने ही वाला है। आई थिंक अप्रोक्स 10:30 बजे मैंने उसे सुलाया था। तो अभी का सीन ये है कि मैं रेडी हो गई हूँ। नहा तो मैंने सुबह ही लिया था, पूजा वगैरह की थी। तो अभी मैंने कपड़े चेंज किए हैं, क्योंकि आज पीहू को स्कूल से मुझे लाना है। पीहू के पापा गए हैं किसी ज़रूरी काम से बाहर, तो वो अपना काम निपटा रहे हैं और मेरे को पीहू को लेकर आना है। और खाना वगैरह तो मैंने सुबह ही बना दिया था। काम भी घर का सारा डन हो चुका है। कपड़े भी मैंने धो लिए, छत पे सुखा भी दिए हैं। तो चलिए ज़्यादा ना बोलते हुए, ज़्यादा बातें ना करते हुए व्लॉग को कंटिन्यू करते हैं। बने रहे कंटिन्यू व्लॉग में। आगे जो भी होगा आपको ज़रूर दिखाऊंगी। आपके साथ तो शेयर करना बनता है ना मेरा, तो आपके साथ शेयर जरूर करूंगी। बने रहे कंटिन्यू व्लॉग में। मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखो एक चीज़ दिखाती हूँ। मेरा बेटा देखो, 1 मिनट रुकना है। यो मम्मी का बेटा, ये सुंदर सी बेबी कौन है? सो के उठ गया। मम्मी मैं मस्ती कर रही हूँ, छो के उठ के मस्ती करती हूँ मैं। गिर जाओगी, यहाँ से बम हो जाओगी। वो खड़े हमारे रिक्शे वाले भैया। उस रिक्शे में बैठ के जाएंगे क्योंकि धूप बहुत है। और तेरी मम्मी ब्लॉग बना रही थी। ब्लॉग में जगह। आज मैं अपनी मम्मी की डुप्लीकेट की गोदी में हूँ। आज मैं मोची की गोदी में हूँ। तो आप लोग भी बताना कमेंट्स करके, क्या ये मेरी जैसी दिखती हैं, मेरी कॉपी है? बहुत लोग हमें बोल चुके हैं कि ये आपकी बहन है क्या? आपका फेस कट, आपका वेट, आपकी हाइट बहुत सेम है। और बहुत लोग बताते हैं कि ये मेरी बहन है। तो आप लोग भी बताना कमेंट्स करके, क्या इनका और मेरा फेस कट मिलता है? ज़रूर बताना कमेंट्स में। मुझे तो लगता है। पापा नहीं है यार, चलो। तो अभी हम बैठ गए रिक्शे में, पीहू भी बैठ गई है। अभी चलते हैं घर चल के करते हैं आपसे बातें। जो भी होगा आपके साथ शेयर करेंगे। बने रहें कंटिन्यू व्लॉग में। अरे कोई बात नहीं यार, क्या स्कूल से आते वक्त चिज्जे। अब ना हम इसको कोल्ड ड्रिंक के साथ खाएंगे। मजा आएगा। चाट चूट नहीं बनाना, कोल्ड ड्रिंक रखिए स्प्राइट उसके साथ। तो पीहू ने निकाल लिए कुरकुरे और ये है स्प्राइट। और चलो चीयर्स। चीयर्स। डुगू आ गया। गिरा भी दिए डुगू ने। इसके हाथ में देखो ये देखो ये क्या खा रहा है। कुरकुरे भी और ये भी खा ले मम्मी। काके दिखाना, ये वाला भी काके दिखाओ। चलो दोबारा से चीयर्स करेंगे, ठीक है? चलो, इसने तो चीयर्स करनी है। चीयर्स। ना अभी दिया ना आपको तुमने। बेबी यहाँ पे रो रहा है क्योंकि उसने मम्मी को देख लिया है खड़े, कि मम्मी खड़ी हो रखी है। इधर पीहू लैपटॉप चार्ज कर रही है। और यहाँ पे मैंने सीटी आने वाली है। यहाँ पे मैंने बेबी के लिए खिचड़ी बनाई है। और यहाँ पे दूध बॉईल करने के लिए रखा है। अब इसे छोड़ देती हूँ।
अभी बज रहे हैं, देख लो शाम के 4 बज रहे हैं और मैं क्या कर रही हूँ मैं वो भी दिखा देती हूँ। पता नहीं क्यों मेरे साथ ही ऐसा होता है या मेरा ही ऐसा मन क्यों होता है। ये देख लो मैं बना रही हूँ यहाँ कुट्टू के आटे की पकौड़ी आलू की, ठीक है। और इधर चढ़ाई है मैंने चाय और दूध तो मेरे से गिर ही जाता है थोड़ा सा कितना भी देखो। इधर चाय रखी है, इधर कुट्टू के आटे की पकौड़ी बना रही हूँ, पूड़ी बोल रही थी। पता नहीं क्यों मेरा ना बहुत मन कर रहा था कि खाऊं, तो मैंने कहा चलो बना ही लेती हूँ, तो बना लिया मैंने। अगर आपको आवाज़ सुनाई देगी तो बताना ज़रूर। यहाँ बगल में ना, यहाँ बगल में कीर्तन हो रहा है और माता आ रही है किसी पे ना, बहुत तेज तेज चिल्ला रहे हैं, खिड़की से पूरा शोर आ रहा है। तो चलिए पहले पकौड़ी बना लेती हूँ फिर मिलती हूँ आपसे, ठीक है। तो बन गई है पकौड़ी और ये दही ले लिया है मैंने थोड़ा सा और इधर चाय भी बन गई है। आवाज़ सुनी फिर से। तो ना तो बहुत लोग सोचेंगे अभी कि दही के साथ चाय भी पकौड़ी भी तो मैं खाती हूँ ऐसे। मैंने सोचा चलो चटनी बना लेती हूँ ग्रीन वाली, पर मैंने देखा कि धनिया तो है ही नहीं और धनिया की शॉर्टेज तो पता ही है ना आपको, धनिया कितना महंगा हो रहा है, तो मैं ला भी नहीं रही हूँ इतना। पर मैं लाई, इसके पापा लेकर आए थे पर अभी मैंने फ्रिज में देखा वो नहीं है, तो फिर नहीं बनाई, इसलिए मैंने दही ले ली। और दही के साथ पकौड़ी बहुत टेस्टी लगती है और चाय मेरे को पसंद है, मैं खाती हूँ ऐसे, एक टेस्ट भी कर ली मैंने। तो चलिए पहले खा लेते हैं, मुझे मंदिर में भी जाना है कीर्तन में। और पीछे इसको देख लो, मंदिर में भी जाना है मुझे कीर्तन में, तो पहले खा लेते हैं फिर निकलते हैं मंदिर के लिए। अरे क्या होगा? बहुत टेस्टी, बहुत टेस्टी हो रहा है चाय, मीठा ज़्यादा होगा। तो अभी बज रहे हैं शाम के एग्जैक्ट 4:30 और मैंने ये थैला ले लिया है। थैला ही बोलूँगी वैसे, बड़ा सा, इसके अंदर कुछ है। करवा चौथ की तैयारी चल रही है। अभी मैं जाऊँगी पहले टेलर के पास क्योंकि वहीं पे है जहाँ पे मुझे मंदिर में जाना है, तो पहले वहाँ चलते हैं फिर मंदिर जाएंगे। और पीहू जाएगी ट्यूशन, ये ट्यूशन के लिए रेडी हो रही है, ठीक है। तो चलो चलते हैं और फिर मिलते हैं आपसे वहीं जाके, मंदिर में जाके, ठीक है। जल्दी चलो बेटे, टाइम हो रहा है, चलो। पीहू को ट्यूशन छोड़ने के बाद आ गई हूँ मैं मंदिर में और मंदिर के अंदर एंट्री करते ही मैंने लगा दिया है कैमरा, सेट कर दिया है, स्टैंड पे लगा दिया, क्योंकि हम आज एक भजन शूट करने वाले हैं जो कि मैं आगे आपके साथ शेयर कर रही हूँ व्लॉग में। पसंद आया तो लाइक कर देना, चैनल पर अगर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, बने रहे। लगा नवरात है सजा दरबार है कुमकुम से, लगा नवरात है सजा दरबार कुमकुम से, शेरा वाली माँ आएगी दर्शन देगी सबको, शेरा वाली माँ आएगी दर्शन देगी सबको, सुख संपत्ति बना रहे, माँ का यही आशीर्वाद है, माँ का यही आशीर्वाद है। बोला सच्चे दरबार की जय। आज का ज्ञान माइक के साथ। अभी बज रहे हैं रात के 8:30 और मेरे हाथ देख लो आटे के हैं। मैं आधी रोटी बीच में छोड़ के आई हूँ, आलू गोभी की सब्जी बनाई है मैंने और रोटी बना रही थी। और ये शैतान इतना परेशान कर रहा है ना, आज बहुत रो रहा है, पता नहीं क्यों। अब मैं बैठी हूँ सामने तो चुप है, अब मैं किचन में जा रही हूँ तो रोने लग जा रहा है, समझ नहीं आ रहा है इसका कुछ ना मुझे। और आज छोटा सा ही ब्लॉग है, तो यही ब्लॉग
छोटा सा व्लॉग है, यही व्लॉग मैं आपके साथ आज शेयर कर रही हूँ। आई होप आज का व्लॉग आपको पसंद आया तो लाइक कर देना, चैनल पर अगर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। बाय बाय, टाटा, मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट व्लॉग में।